अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट। अस्सलामुअलैकुम। पाक डिफेंस न्यूज़ चैनल की तरफ से मैं आप सबको दोबारा खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों, आज की डिफेंस अपडेट सबसे पहले इस बारे में है, क्या पाकिस्तान अमेरिका से उसका F-35 जो फाइटर जेट है वो हासिल कर सकता है। तो दोस्तों, मैं आपको बताता चलूं, जो F-35 है ये एक 5th जनरेशन का फाइटर जेट है और इसकी प्रोग्राम कॉस्ट जो है वो $400 बिलियन की है। इस फाइटर जेट को बनाने के लिए अमेरिका के जो इत्तेहादी हैं उन्होंने अमेरिका की मदद की है कि वो इस फाइटर जेट को बना सके और कंट्रीब्यूट भी किया है, जिनमें तुर्की भी शामिल है। इसके साथ मैं आपको बताता चलूं, जो F-35 है सिर्फ उन्हीं ममालिक को मिल सकता है जिन्होंने अमेरिका के साथ इस प्रोग्राम में हिस्सा लिया। अब काफ़ी दोस्तों ने मुझसे ये सवाल किया, क्या पाकिस्तान अमेरिका से F-35 फाइटर हासिल कर सकता है। तो दोस्तों, मैं आपको बताता चलूं, पाकिस्तान इन फाइटर जेट को अमेरिका से हासिल नहीं कर सकता, क्योंकि एक तो ये इस फाइटर जेट की जो पर यूनिट कॉस्ट है वो बहुत ज़्यादा है, यानी कि $110 मिलियन की है। अगर इस रेट को देखा जाए तो इनमें पाकिस्तान चाइना से या रशिया से 2 से 3 फाइटर खरीद सकता है, क्योंकि आपको पता होगा कि $110 मिलियन पाकिस्तान इतना अफोर्ड नहीं कर सकती, क्योंकि पाकिस्तान एयरफोर्स के पास इतना डिफेंस बजट नहीं है कि वो इस तरह के फाइटर जेट को हासिल कर सके। एक तो ये चीज़, दूसरी चीज़ ये कि पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुक पिछले काफ़ी अरसों से ख़राब चल रहे हैं और इसी वजह से पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात ख़राब होने की वजह से अमेरिका मुश्किल ही है कि ये पाकिस्तान को फाइटर जेट बेचे। क्योंकि आपको पता होगा कि जब से अमेरिका और पाकिस्तान के ताल्लुकात ख़राब हुए हैं, अमेरिका ने पाकिस्तान के F-16 जेट्स को भी अपग्रेड करने से इनकार कर दिया है। इसीलिए पाकिस्तान तुर्की से अपने F-16 फाइटर जेट को अपग्रेड कर रहा है। तीसरी चीज़, अगर अमेरिका पाकिस्तान को अपना F-35 फाइटर जेट बेच भी देता है तो इस चीज़ के ऊपर उसको बहुत ज़्यादा कंसर्न होगा कि पाकिस्तान और चाइना के डिफेंस रिलेशन बहुत मजबूत हैं और चाइना किसी भी तरीके से पाकिस्तान के जरिए उसके हाईटेक वेपन को देख सकता है, उनको परख सकता है। इस वजह से वो कभी नहीं चाहेगा कि अब उसकी कोई भी हाईटेक टेक्नोलॉजी चाइना के हाथ लगे, क्योंकि आपको पता होगा कि पाकिस्तान और चाइना मिलकर JF-17 थंडर बना रहे हैं और चाइना और पाकिस्तान हो सकता है कि कोलैबोरेट करके 5th जनरेशन फाइटर जेट भी बनाए। हालांकि अभी तक पाकिस्तान एयरफोर्स के चीफ ने इस चीज़ को डिनाई किया कि उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान खुद अपना 5th जनरेशन फाइटर जेट बनाएगा। तो 3 वजूहात सामने नजर आती हैं कि अमेरिका पाकिस्तान को ये फाइटर जेट नहीं देख सकता। एक तो ये कि पाकिस्तान इसको अफोर्ड नहीं कर सकता, एक तो बहुत एक्सपेंसिव जहाज है। दूसरा ये कि फ्यूचर में इस जेट के पार्ट्स के लिए अमेरिका पाकिस्तान पर दबाव डाल सकता है और पाकिस्तान को इनकी फराहमी नहीं कर सकता। तीसरी चीज़ ये कि चाइना और पाकिस्तान के डिफेंस रिलेशन बहुत मजबूत हैं और इन डिफेंस रिलेशन को नज़र में रखते हुए अमेरिका इसलिए पाकिस्तान को नहीं देखा कि कहीं चाइना इन फाइटर जेट्स तक अपनी रसाई हासिल ना कर सके। तो दोस्तों, अब तक के लिए इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ना दबाना भूलें। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में, अब तक के लिए इतना ही। खुदा हाफिज़।